काका काका मला काका 40 साल से आप यहीं पे रहते हो। लेकिन आपने अभी तक ये वाली आवाज सुनी नहीं, तो आपको क्या लगता है कि अफवा है या सच है? इधर आवाज सुनता है, आपको सुनाई देती है आवाज? राम राम मंडळी, कसे काय सगळे मजेत ना? मी तुमचा लाडका सैंडी दी घुम्मक्कड़ और आज हम आए शनिवार वाड़ा। यहाँ के बारे में बहुत कुछ सुना है। दिस इज़ द मोस्ट हॉन्टेड प्लेस इन आवर इंडिया, आवर महाराष्ट्र। तो आज मैं और सैंडी बस उसी के बारे में और ज़्यादा जानने के लिए हम लोग यहाँ पे आए हैं। क्या वो सच में ये वाली आवाज़ें आती है यहाँ पे रियल में? आपने नहीं सुना तो फिर से सुनिए ये वाली आवाज़, काका काका मलो। तो यही आज पूरा रात हम लोग यहीं पे बिताने वाले हैं। तो देखते हैं क्या सच में ये वाली आवाज़ आती है क्या।